بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکسرسائز 4.1 اور کوسچن نمبر 1 سے سٹارٹ کرتے ہیں. کوسچن نمبر 1 میں ہمیں کہا گیا ہے فائنڈ دا لائنز ریپرزینٹڈ بائی ایچ آف دی فالوئنگ اینڈ آلسو فائنڈ دا میئر آف اینگل بٹوین دیم. ٹھیک ہے, مطلب کہ ہمیں ایک ایکویشن دی ہوئی ہے 10x² مائنس 23xy پلس مائنس 5y² از اکول ٹو 0. ٹھیک ہے, یہ ہمیں اکویشن گیون ہے. ٹھیک ہے, جو کہ سیکنڈ ڈگری ہوموجینیس اکویشن ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں سے ہم نے فائنڈ کیا کرنا ہے کہ دو لائن جو کہ یہ ریپرزینٹ کر رہی ہے, ریپرزینٹڈ بائی ایچ آف دم, مطلب کہ یہ جو اکویشن ہمیں گیون ہے یہ ریپرزینٹ کر رہی ہے دو لائن کی اکویشنز کو. ٹھیک ہے, مطلب کہ یہ ایک جوائنٹ اکویشن ہے, تو یہ کس کس کو جوائن کرنے سے بنی ہے, دو ڈفرنٹ لائنز کی اکویشن کو جوائن کرنے سے یہ اکویشن بنی ہے, اس لیے اس کو جوائنٹ اکویشن کہا جاتا ہے. جس طرح ہم نے اوور ویو اس ایکسرسائز کی اوور ویو میں دیکھا تھا کہ جوائنٹ اکویشن کیسے بنی. ٹھیک ہے, تو اب یہ ہے کہ ہم نے اس جوائنٹ اکویشن سے ہم نے اس کی اکویشنز جو کہ دو لائنز کی اکویشن اس سے بنتی ہیں وہ ہم نے فائنڈ کرنی ہے, اور دوسرا ان دو لائنز کی اکویشن کے تھرو ہم نے جو ہے ان دونوں لائنز کے درمیان اینگل بھی فائنڈ کرنا ہے. تو پہلے تو ہم کرتے ہیں کہ اس سے جو لائن کی اکویشنز بنتی ہیں وہ ہم فائنڈ کرتے ہیں. تو دیکھیں, لائن کی اکویشنز ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اس چیپٹر میں, تو وہ کیا تھی, جنرل اکویشن میں اس کے لکھ دیتا ہوں کہ اے ایکس پلس بی وائی پلس سی از اکول ٹو 0. ان دونوں اکویشنز جو ہے ان میں فرق دیکھیں کیا ہے. ان میں فرق یہ ہے کہ یہاں پر ویریبلس کے سکیئر ہیں. ٹھیک ہے, ایکس کا بھی سکیئر ہے, وائی کا بھی سکیئر ہے. ٹھیک ہے, اس میں ویریبل ایکس اور وائی دونوں میں ویریبلس ایکس اور وائی ہیں, لیکن اس لائن کی اکویشن میں جو ہے سنگل لائن کی اکویشن میں جو ہے ویریبلس کی پاور 1 ہے. ٹھیک ہے, جبکہ جوائنٹ اکویشن میں ویریبلس کی پاور سکیئر ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں سے یہ فرق پتہ چلتا ہے. تو ہم نے اس جو ہے جوائنٹ اکویشن سے ہم نے لائن کی اکویشن بنانی ہے, تو مطلب کہ ہمیں سکیئر ختم کرنے پڑیں گے. تو اس سکیئر کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں, اگر دیکھیں تو اگر ایک سنگل ٹرم ہوتی اس کا ہم سکیئر روٹ لے لیتے, انڈر روٹ لے لیتے, تو وہ سکیئر ختم ہو جاتا, لیکن یہ تین ٹرمز ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر سکیئر ہے, اس کے اوپر نہیں ہے, تیسری ٹرم کے اوپر بھی سکیئر ہے, تو اس کا ہم انڈر روٹ لیں گے تو یہ تو کوئی اور چیز ہی بن جائے گی, بلکہ یہ اس کا سکیئر ختم نہیں ہوگا. تو ہم نے سکیئر ختم کرنا ہے, تو ہم ایک اور کام کرتے ہیں کہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں اس ایکس سکیئر سے. ٹھیک ہے, پوری اکویشن کو, تو یہاں سے ایکس سکیئر یا نیومریٹر میں سے اس کے 10 کے ساتھ جو ایکس سکیئر ہے وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یا پھر ہم وائی سکیئر سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں پوری اکویشن کو, تو 5 کے ساتھ جو وائی سکیئر ہے نیومریٹر میں وہ بھی ختم ہو سکتا ہے. تو کوئی ایک کام اس میں سے کر لیتے ہیں, چلے ہم ایکس سکیئر وہ ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ڈیوائڈنگ اکویشن بائی ایکس سکیئر آن بوتھ سائڈس. ٹھیک ہے, ایکس سکیئر سے ہم ڈیوائڈ کر رہے ہیں پوری اکویشن کو, تو ڈیوائڈ کرنے کے بعد کیا بن جائے گا, 10x سکیئر ڈیوائڈیڈ بائی ایکس سکیئر ہو جائے گا, مائنس 23xy ڈیوائڈیڈ بائی ایکس سکیئر, مائنس 5y سکیئر ڈیوائڈیڈ بائی ایکس سکیئر از اکول ٹو 0 ڈیوائڈیڈ بائی ایکس سکیئر. صحیح, یہ میں نے پوری ایکویشن کو ایکس سکیئر سے ڈیوائیڈ کر دیا. اب دیکھیں تو یہ ایکس سکیئر جو ہے اور یہ ایکس سکیئر دونوں آپس میں ڈیوائیڈ ہو رہے ہیں اور دونوں کی پاور سیم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپس میں کینسل ہو جائیں گے. دوسرا یہ کہ اس میں ایک ایکس ہے اوپر نیومریٹر میں اور نیچے کیا ہے, دو ایکس ہیں. ٹھیک ہے, تو نیچے سے ایک ایکس ختم ہو جائے گا اور اوپر سے بھی ایک ایکس ختم ہو جائے گا, تو یہ ایک ایکس نیچے بچ جائے گا. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے یہ تو آپس میں ڈیوائڈ نہیں ہو سکتے کیونکہ ڈیفرنٹ ویریبلس ہیں, اور یہ ڈیوائڈ ہو کے ہمیں کیا ریزلٹ دیں گے, 0 ریزلٹ آئے گا اس کا, کیونکہ 0 کو کسی چیز سے بھی ڈیوائڈ کریں یا ملٹیپلائی کریں آنسر 0 آتا ہے. تو 0 بائی ایکس سکیئر جو ہے وہ 0 بن گیا, اور یہاں پر مائنس 5y سکیئر ڈیوائڈیڈ بائی ایکس سکیئر ہی رہا کیونکہ یہ ڈیوائڈ نہیں ہو سکتے. اچھا, یہاں پر ہمارے پاس کیا بچا تھا, مائنس 23, اوپر سے ایکس تو ختم ہو چکا تھا, وائی تو باقی ہے, ڈیوائڈیڈ بائی ایکس آ گیا, ساتھ میں 10x سکوئر بائی ایکس سکوئر, ایکس سکوئر تو آپس میں کینسل ہو چکے تھے, باقی ہمارے پاس 10 بچا. اچھا, اب یہاں پر دیکھیں اس ایکویشن کو ہم ری ارینج کر لیتے ہیں.
ठीक है, वेरिएबल्स को हायर डिग्री की वेरिएबल को पहले लिखते हैं, उससे लोअर को बाद में, फिर बाद में कांस्टेंट आ जाएगा। तो इस ये जो है ये हायर डिग्री है इसकी, तो इसको हम पहले लिखते हैं माइनस फाइव वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर, ठीक। और इसके बाद लोअर डिग्री ये वाली है वेरिएबल, इसमें वाई ओवर एक्स, तो इसको हम बाद में लिखते हैं 23 वाई बाय एक्स, सही। अब ये वाली टर्म आ जाएगी प्लस 10 इज इक्वल टू जीरो, ये कांस्टेंट हो गया। अच्छा, अब यहां से क्या है कि इस इक्वेशन को वेरिएबल्स को अगर पॉजिटिव बनाना हो, ये भी नेगेटिव है, ये टर्म भी नेगेटिव है, ये टर्म भी नेगेटिव है, इसको हमने पॉजिटिव बनाना हो तो माइनस वन से दोनों साइड्स पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं मल्टीप्लाइंग बाय माइनस वन ऑन बोथ साइड्स, मल्टीप्लाइंग बाय माइनस वन ऑन बोथ साइड्स ऑफ दिस इक्वेशन, ठीक है। पूरी इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस साइन खत्म हो जाएगा, ये बन जाएगा फाइव वाई स्क्वेयर ओवर एक्स स्क्वेयर, और ये माइनस साइन जो है प्लस हो जाएगा 23 वाई बाय एक्स, और प्लस 10 प्लस की बजाय माइनस हो जाएगा क्योंकि हम माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये माइनस हो गया। उसके बाद माइनस 10 इज इक्वल टू जीरो को माइनस वन से मल्टीप्लाई करें तो जीरो ही आएगा। तो इस इक्वेशन को अगर देखें, चलें थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करते हैं कि हम वाई का भी ये देखें तो स्क्वेयर है, एक्स का भी स्क्वेयर है, तो इसको हम होल का स्क्वेयर लिख सकते हैं, ठीक है। फाइव वाई बाय एक्स का होल स्क्वेयर ये बन सकता है, ठीक है, प्लस 23 वाई बाय एक्स माइनस 10 इज इक्वल टू जीरो। इससे मैंने क्या किया, सिंपल इसको जो है होल के स्क्वायर में लिख दिया। और साथ में अब देखें इस इक्वेशन को, तो ये कौन सी इक्वेशन है, पहले आपने इस तरह से कोई इक्वेशन पढ़ी होगी, ठीक है, फर्स्ट ईयर में या उससे भी पहले नाइन्थ टेंथ में इस तरह की इक्वेशन पढ़ी होगी। चलें अगर नहीं समझ लग रही तो मैं इस इक्वेशन को थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखता हूं कि इस जो ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है, y बाय एक्स, उसको मैं एक सिंगल वेरिएबल कह देता हूं, ठीक है, सिंगल वेरिएबल। लेट सपोज हम y बाय एक्स को कह देते हैं, लेट y बाय एक्स इज इक्वल टू a है, ठीक है, तो ये बन जाएगा 5 a स्क्वायर प्लस 23 a माइनस 10 इज इक्वल टू जीरो, ठीक। अच्छा, अब इस इक्वेशन को देखें तो आपको कोई इक्वेशन याद आती है कि हमने ये इस तरह से पहले कोई पढ़ी हो जिसमें पहले वेरिएबल का स्क्वायर, फिर सिंगल वेरिएबल विदाउट स्क्वायर, मतलब वन पावर, उसके बाद कांस्टेंट इज इक्वल जीरो। अच्छा चलिए मैं बताता हूँ कि ये है क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो कि आपने फर्स्ट ईयर टेंथ में पढ़ चुके हैं, ठीक है, थीके? तो ये है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अच्छा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना भी हमने पढ़ा था। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम तीन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, एक बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला, ठीक है, माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी डिवाइडेड बाय टू ए, और दूसरा था कंप्लीटिंग स्क्वायर, ठीक है, और थर्ड मेथड जो था हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए फैक्टराइजेशन। अच्छा, इन तीनों मेथड्स में से कोई सा भी एक मेथड इस इक्वेशन पे अप्लाई करें और आप जो है इसकी वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं, ए की वैल्यूज जो है वो फाइंड कर सकते हैं। ए की दो वैल्यूज आएंगी क्योंकि इसमें स्क्वायर है, ठीक है, सेकंड डिग्री की इक्वेशन है, तो इसकी वैल्यूज आएंगी अगर आफ्टर सॉल्विंग, मैं लिख देता हूं आफ्टर सॉल्विंग सॉल्विंग बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला, चले आप अप्लाई कर लें क्वाड्रेटिक फार्मूला, क्वाड्रेटिक फार्मूला से अगर इसको सॉल्व करें तो हमारे पास वैल्यूज आएंगी a इज इक्वल टू 0.4 और a इज इक्वल टू, a की दूसरी वैल्यू आएगी -5, ये दोनों वैल्यूज a की आ चुकी हैं। अच्छा, हम अपनी ओरिजिनल इक्वेशन को अगर देखें, ठीक है, ये जो इक्वेशन थी जिसको हम सॉल्व कर रहे थे, ये उसमें y बाय एक्स है, a नहीं है, ठीक है, तो हम दोबारा से a की जगह y बाय एक्स पुट कर देते हैं। a तो हमने समझने के लिए जो है पुट किया था कि हमें समझ लगे कि ये इक्वेशन कौन सी है, ठीक है, तो a की जगह मैं दोबारा y बाय एक्स पुट कर देता हूँ, y बाय एक्स इज इक्वल टू 0.4 और साथ में y बाय एक्स इज इक्वल टू -5। ये देखें तो दो इक्वेशन हमारे सामने आ चुकी हैं जो कि
लाइन की इक्वेशंस हैं, ठीक है। इसको मैं x को अगर इस साइड पे जाके मल्टीप्लाई करूं, y इज इक्वल टू 0.4x और ये बन जाएगा y इज इक्वल टू -5x, सही। ये दोनों लाइंस की इक्वेशन है, ये फर्स्ट लाइन और ये सेकंड लाइन, ठीक है, जो कि हमने जॉइंट इक्वेशन को स्प्लिट करने से, उसको मॉडिफाई करने से, ठीक है, उस पर रूल्स अप्लाई करने के बाद जो है हम फाइंड कर चुके हैं अपनी दो लाइंस की इक्वेशन जो कि हमें रिक्वायर्ड थी इस क्वेश्चन में। अच्छा, अगर इसको हम मजीद सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं कि वाई, इसको अगर मैं 5 से मल्टीप्लाई कर दूं, क्योंकि इस डेसिमल साइन को मैं खत्म करना चाह रहा हूं, ठीक है। इस डेसिमल साइन को खत्म करने के लिए हम किसी ऐसे डिजिट से मल्टीप्लाई करते हैं कि ये डेसिमल खत्म हो जाए, होल नंबर बन जाए। तो मैं 5 से मल्टीप्लाई कर देता हूं इस इक्वेशन को, तो ये बन जाएगा वाई, 5y इज इक्वल टू 2x, ठीक है। 0.54 मल्टीप्लाई 5 इज 2 और 5y इज इक्वल 2x बन गया, ठीक है, मल्टीप्लाइंग वाई 5 से मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये 5y इज इक्वल टू 2x बन गया। तो इसको हम लिख सकते हैं 2x माइनस 5y इज इक्वल टू 0। ये एक लाइन की इक्वेशन है, ठीक है, जो इसी को मैंने आगे लेकर जो है इसको थोड़ा सा चेंज करके मैंने लिख दिया, ठीक है। और इसी तरह से इसको मैं लिख सकता हूँ y प्लस 5x इज इक्वल टू 0 या 5x प्लस y इज इक्वल टू 0, सही है। ये दूसरी लाइन की इक्वेशन आ गई। ये दोनों लाइंस की इक्वेशन है जो कि रिक्वायर्ड थी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इसमें से हम करेंगे, हाँ, एक तो हमने लाइन की इक्वेशन फाइंड करनी थी, दूसरा पार्ट हमारा क्वेश्चन का क्या था कि हमने एंगल फाइंड करना, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखें इस इक्वेशन को, उससे पहले हम इस इक्वेशन को देखते हैं, y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, सी इसमें जीरो है, ठीक है। इस सी जीरो होने का क्या मतलब था, हम ओवरव्यू में इस एक्सरसाइज की पढ़ चुके हैं कि जब सी जीरो होता है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में, तो इसका मतलब ये होता है कि वो लाइन ओरिजिन से पास कर रही है। तो इसको हम ड्रॉ करते हैं, लेट्स सपोज ये एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, तो इसमें से लाइन पास कर रही है ये वाली 0.4x, लेट्स सपोज जो है ये लाइन कुछ इस तरह से बनेगी, ये, ठीक है। एग्जैक्ट लाइन मैं नहीं बना रहा यहां पर, मैं सिंपल इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये लाइन जो है ये ओरिजिन से पास करिए इस तरह से, ठीक है। तो इसको लाइन वन कह देते हैं, ठीक है, ये भी लाइन वन। उसके बाद लाइन टू, ये है लाइन टू। इस लाइन टू को अगर मैं जो है करना चाहूं ड्रॉ, तो वो मैं कैसे करूंगा, तो सेकंड लाइन है वो इस तरह से बनेगी, वो भी ओरिजिन से ही पास करेगी, ठीक है, और ये इस तरह से इक्वेशन बनेगी, बल्कि इस इक्वेशन से ये लाइन बनेगी, ठीक है। तो अब देखें तो इन दोनों लाइंस के दरमियान एंगल बन रहा है, वो एंगल हमने फाइंड करना है जो कि ये एंगल है, ठीक है, ये एंगल है या फिर ये एंगल है, ये एंगल हमने फाइंड करना है। दो लाइंस के दरमियान में एंगल फाइंड करना हम पहले भी पढ़ चुके हैं, वो उसका फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं कि टैन थीटा इज इक्वल टू एम वन माइनस एम टू डिवाइडेड बाय वन प्लस एम वन एम टू, ये होता था एंगल फाइंड करने का तरीका, सही है। तो इसमें हम एंगल फाइंड करने के लिए हमें एम वन और एम टू चाहिए जो कि स्लोप्स को प्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है। एम वन जो है लाइन वन की स्लोप को, एम टू जो है वो लाइन टू की स्लोप को। अच्छा, अब इनकी हम स्लोप्स फाइंड करते हैं। पहले तो मैं इक्वेशन लिखता हूँ 2x माइनस 5y इज इक्वल टू 0, 2x माइनस 5y इज इक्वल टू 0, लाइन वन की इक्वेशन है 2x माइनस 5y इज इक्वल टू 0, ठीक है। इसकी हम स्लोप फाइंड करते हैं, स्लोप फाइंड करने के लिए इसको मैं स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता हूँ, सही है। तो ये बन जाएगा 5y इज इक्वल टू 2x एंड y इज इक्वल टू 2/5x, ये बन गई स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। यहां से m हम फाइंड कर सकते हैं, तो y इज इक्वल टू एम एक्स, एम की जगह क्या है 2/5, मतलब कि m1 की वैल्यू आ गई 2/5, ये m1 की वैल्यू आ गई। अब उसके बाद क्या है कि सेकंड लाइन हम लेते हैं, लाइन टू, लाइन टू की इक्वेशन जो कि है
5x plus y is equal to 0. 5x plus y, 5x plus y is equal to 0. ठीक है, इसको भी मैं स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट करता हूँ, y is equal to minus 5x, सही। इसमें से m की वैल्यू अगर जो है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म जनरल फॉर्म से हम कंपेयर करें, y is equal to mx plus c, c 0 है, m की जगह minus 5 पड़ा हुआ है, तो मतलब के m2 की वैल्यू क्या है, minus 5। ठीक है, m1 की वैल्यू भी हम फाइंड कर चुके हैं, m2 की वैल्यू भी हमारे पास आ गई, तो ये दोनों वैल्यूज हम यूज करते हुए हम एंगल फाइंड करेंगे। ठीक है, एंगल के फार्मूला में पुट करेंगे। अच्छा, अब एंगल का फार्मूला है एम वन माइनस एम टू डिवाइडेड बाई वन प्लस एम वन एम टू, उसमें हम पुट कर देते हैं एम वन माइनस एम टू, एम वन जो है टू बाय फाइव माइनस एम टू, तो ये बन जाएगा माइनस एम टू माइनस फाइव डिवाइडेड बाय वन प्लस एम वन एम टू, वन प्लस एम वन टू बाय फाइव और एम टू जो है माइनस फाइव। अच्छा, अब इसको हम सॉल्व करेंगे, टेन थीटा इज इक्वल टू दिस, और थीटा हमने फाइंड करना है क्योंकि एंगल फाइंड करना है, एंगल जो है थीटा है, तो थीटा इज इक्वल टू टेन इनवर्स हो जाएगा। ठीक है, टेन इस साइड पे लेकर आए या दोनों साइड पे टेन इनवर्स से मल्टीप्लाई करें, ये टेन खत्म हो जाएगा और यहाँ पर टेन इनवर्स आ जाएगा, तो ये बनेगा टेन इनवर्स ऑफ टू बाय फाइव माइनस इंटू माइनस फाइव डिवाइडेड बाय वन प्लस टू बाय फाइव इंटू माइनस फाइव, सही। अच्छा, अब ये क्या है कि इसको हम अगर सॉल्व करें और उसका टेन इनवर्स ले लें, तो हमारे पास एंगल की वैल्यू जो बनती है थीटा इज इक्वल टू 79.51 डिग्री बनती है। ठीक है, ये एंगल जो है वो है उन दोनों लाइंस के दरमियान का एंगल। हम अपने क्वेश्चन को दोबारा से रिव्यू करते हैं कि हमने इसमें क्या फाइंड करना था और किस तरह से हमने फाइंड किया, क्या क्या स्टेप्स अप्लाई किए, क्या क्या हम कर सकते थे। ठीक है, तो हम आते हैं यहां से कि ये था हमारे पास क्वेश्चन, क्वेश्चन में हमें एक इक्वेशन गिवन थी जो कि सेकंड ऑर्डर होमोजीनियस इक्वेशन है, जॉइंट इक्वेशन है। ठीक है, इसको जॉइंट इक्वेशन का नाम हमने दिया हुआ है, इससे मैं शो कर देता हूं कि ये जॉइंट इक्वेशन है। ये क्या है, जॉइंट इक्वेशन। जॉइंट इक्वेशन क्या होता है, जो कि हमने इस एक्सरसाइज के ओवरव्यू में देखा था कि दो लाइन की इक्वेशंस को ज्वाइन करने से, आपस में मल्टीप्लाई करने से जो इक्वेशन हमारे सामने आती है वो जॉइंट इक्वेशन होती है। तो इसका मतलब ये है कि दो लाइंस की इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया हुआ है, ज्वाइन किया हुआ है, तो ये हमारे पास जॉइंट इक्वेशन बनी है। ठीक है, तो हमें दोबारा से कहा गया, इस क्वेश्चन में कहा गया कि आपने इससे वो लाइन की इक्वेशन फाइंड करनी है जिससे ये ज्वाइन करने से बनी है। ठीक है, तो हमने पहले तो देखा कि हम क्या कर सकते हैं इस इक्वेशन के साथ और हमें करना क्या है। ठीक है, तो हमने ये देखा कि हम हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ लाइन होती है, ठीक है, वो ये होती है ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी। अब इन दोनों में हमने पहले डिफरेंस देखा कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। डिफरेंस हमें जो नजर आया वो ये है कि इसमें वेरिएबल्स तो दोनों के एक्स और वाई ही हैं। ठीक है, दोनों में एक्स और वाई है, लेकिन डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है, वाई का स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स और वाई का स्क्वायर नहीं है बल्कि पावर वन है। ठीक है, ये डिफरेंस हमें नजर आया कि वेरिएबल्स की पावर का डिफरेंस है। ठीक है, तो इस स्क्वायर को अगर हम खत्म करें तो हमारे पास ये इक्वेशन ही बन जाती है। इन स्क्वायर को अगर खत्म करें तो वही सिंपल जो है लाइन की इक्वेशन बन जाएगी। तो उस स्क्वायर को खत्म करने के लिए हमने क्या किया कि पहले तो हमने सोचा कि पहले हम क्या करते हैं स्क्वायर को खत्म करने के लिए, हम करते थे कि अंडर रूट ले लेते थे। ठीक है, यहां पर अंडर रूट लें तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट लें अगर तो हमारे पास सिंगल कोई टर्म होती उसका अंडर रूट लेके हम जो है उसका स्क्वायर खत्म कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर तीन टर्म्स हैं। ठीक है, इसके ऊपर स्क्वायर है, इसके ऊपर नहीं है, इसके ऊपर स्क्वायर है, तो इसका अगर हम अंडर रूट लें तो ये स्क्वायर इस तरह से खत्म नहीं होगा। तो हमने क्या किया कि इस स्क्वायर को खत्म करने के लिए एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया, एक्स स्क्वायर को खत्म करने के लिए। ठीक है, या फिर अगर वाई स्क्वायर को हमने खत्म करना होता तो वाई स्क्वायर से डिवाइड कर लेते, कोई से भी एक चीज को हमने डिवाइड जो है स्क्वायर खत्म करना है। तो पहले हमने एक्स स्क्वायर को खत्म करने की कोशिश की, उसके लिए हमने एक्स स्क्वायर से दोनों साइड्स पे डिवाइड किया, दोनों साइड्स पे जब हमने डिवाइड किया तो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। ठीक है, उसको रीअरेंज करके लिखा, उसके बाद हमने देखा हमारी इक्वेशन जो है वो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है। ठीक है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमने दोबारा से रिकॉल किया कि हम उसको कैसे सॉल्व करते थे, तो क्वाड्रेटिक फार्मूला हमने अप्लाई करके उसकी वैल्यूज फाइंड कर ली। ठीक है,
क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हमने सॉल्व कर लिया। उसके बाद हमने दोबारा से देखा तो ये हमारे पास जो है दोबारा वाई बाय एक्स पुट करने से हमारे पास क्या आ गया, लाइन की इक्वेशन आ चुकी हैं। ठीक है, तो लाइंस की इक्वेशन आ चुकी हैं, तो लाइन की इक्वेशन ही हमें फाइंड करनी थी इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट यहां तक हो गया। उसके बाद हमें कहा गया था कि इन दोनों लाइंस के दरमियान आपने एंगल भी फाइंड करना है। ठीक है, तो एंगल फाइंड करने के लिए हमने पहले पढ़ चुके हैं कि वो फॉर्मूला होता है m1 - m2 / 1 m1 m2। ठीक है, तो ये हमने फॉर्मूला अप्लाई किया, लेकिन इसके लिए हमें स्लोप्स चाहिए थी। स्लोप्स हमने इन्हीं इक्वेशन से फाइंड कर ली। ठीक है, इनको स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट किया और वहां से इनकी स्लोप्स देख ली, m1 और m2 हमारे पास आ गया। उनकी वैल्यूज हमने tan थीटा के फॉर्मूले में पुट किया और थीटा हमने यहां से 79.51 डिग्री निकाल लिया। तो ये हम क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट कर चुके हैं यहां पर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5, 6 क्वेश्चन नंबर 6 तक जो है सेम मेथड है, सेम क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये आप खुद से सॉल्व करेंगे, बिल्कुल यही मेथड अप्लाई करके खुद से प्रैक्टिस करेंगे और इन उनकी वैल्यूज फाइंड करके आप उसको चेक कर सकते हैं रिजल्ट्स के साथ। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 6 तक कंप्लीट होता है।